यह है, इसमें एक अजीब प्रॉब्लम है। सेल्फ मार। हाँ, देख सकते हैं साउंड। और ये 2 नंबर का चिड़िया नहीं चल रहा है। 2 नंबर की चिड़िया ये नहीं चल रही है। ठीक है, तो देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम केम से भी हो सकता है और केम गाइड से भी हो सकता है, तो खोलने के बाद ही फाइनल प्रॉब्लम क्या है पता चलेगा।